तो हेलो दोस्तों, सुबह सुबह आप सभी को गुड मॉर्निंग। तो दोस्तों देख सकते हैं सुबह कितना प्यारा ही मौसम हुआ है, हवा चल रहा है दोस्तों, बहुत अच्छा लग रहा है दोस्तों। धूप नहीं हुआ है, ऐसे लग रहा है दोस्तों आज बारिश आएगी दोस्तों। बहुत टेंशन हो रही है, बारिश ना आ जाए, बारिश ना आ जाए। देख सकते हैं दोस्तों गारा गारा कैसा कितना तेज बादल लगा हुआ है, भगवान के जैसे बिया होता है दोस्तों। चलिए ठीक है दोस्तों, मिलते किसी लिए, तब तक ले बाय।